सभी भाइयों दादा को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों मैं सुजीत पारवी कोलकाता बजबस से। दोस्तों मेरा दादा है कोलकाता से। दादा का नाम है सुशांत घोष। दादा हमारा कोलकाता वेस्ट बंगाल से है दोस्तों। दोस्तों दादा ने मेरे पास से एक पीस सिरिंज, एक पीस बेबी फीटर और 12 पीस डेमी अंडा, ठीक है दोस्तों, ऑर्डर किया दोस्तों। और उसमें 50 पीस साउंड रिंग ऑर्डर किया दोस्तों, प्लास्टिक साउंड रिंग। तो दादा का पार्सल रेडी हो गया दोस्तों, कोरियर पैकेजिंग रेडी हो गया। तो दोस्तों कल पोस्ट हो जाएगा दोस्तों दादा का पार्सल, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों की भी छोटा छोटा क्वांटिटी में कुछ एसेसरी लगता हो तो आपको कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करें दोस्तों, 7439986935, ठीक है दोस्तों। दोस्तों दादा का पहला ऑर्डर है दोस्तों। दादा का नाम है सुशांत घोष, साउथ 24 परगना कोलकाता से है दोस्तों, ठीक है। तो दादा का कोरियर रेडी हो गया दोस्तों, इसलिए आप लोगों को दिखा नहीं पा रहा हूँ। तो एक बेबी फीटर, एक सिरिंज, 12 पीस डेमी अंडे और आपका प्लास्टिक साउंड रिंग 50 पीस, 50 पीस, ठीक है दोस्तों। ऑर्डर किया दोस्तों, तो कल पोस्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोगों को भी कुछ इस टाइप का प्रोडक्ट एक्सरसाइज लगता हो तो हमको व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हो दोस्तों, ठीक है दोस्तों। दोस्तों मैं सुजीत पाड़ी कोलकाता बजबस से। मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।